फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है नई वीडियो में। आज की वीडियो में बताने वाली हूँ डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड चेंज कैसे करें। फ्रेंड्स, मेरे पास है इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 प्लस। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक और बात बताना चाहूँगी। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी का ऑप्शन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको स्टेक इंटरफेस में जाएगा। फ्रेंड्स, इसके बाद आपको साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। साउंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स इसके बाद आपको यहाँ लिखा है डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स, ये है साउंड, आप इनमें से कोई सा भी सेट कर सकते हैं। आपको एक वाइब्रेट करके बता दीजिए सारे। फ्रेंड्स, मैं स्टार्ट कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको फुल आवाज़ में सुना देती हूँ। फ्रेंड्स, मुझे ये पसंद है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है और आपका ये नोटिफिकेशन साउंड सेट मतलब कि चेंज हो चुका है। और इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते हैं। आई होप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।